गाइस 4 किलोमीटर हो गए, बहुत मज़ा आ रहा है। आई एम रियली एन्जॉइंग। पूरे दिन का स्ट्रेस जो है ना ऑफिस का, वो ख़त्म हो जाता है। अभी दोबारा से बारिश हो रही है, लेकिन आज प्रॉमिस करा है 5 जरूर करना है। इट इज़ डिफ़िकल्ट फॉर मी नाउ टू कंप्लीट 5 किलोमीटर, बट एनी हाउ आई विल कंप्लीट। ज़्यादातर लोग यहाँ टहलने आते हैं, जॉगिंग कोई नहीं कर रहा है, बिकॉज वॉकिंग इज़ मच ईजियर देन रनिंग। वॉकिंग में क्या लगता है, कुछ नहीं लगता। उसमें भी जब तक आप वेस्ट वॉकिंग नहीं कर रहे हो तब तक मज़ा नहीं आता। बट एनी हाउ अपने को रनिंग करनी है। चलो, सो लेट्स कंप्लीट 5th राउंड।